वो कितनी ही सस्ती साड़ी क्यों न पहन ले पर उसके आचल सा सुकून महेंगे से महेंगे चीज नहीं दे सकती हर मुसीपत में याद आती है सच कहूं तो उसकी सूरत की जगा तो रब की मूरत भी नहीं ले सकती अगली पंगतियां गौर फर्माईएगा हम उनके हर बच्पने में हिस्सेदार बन निकले हम उनके हर बच्पने में हिस्सेदार बन निकले पर वो कमबक्त सही समय पर समझदार बन निकले शुक्रिया बस तभी से रखते हैं इस चहरे पर ये मुस्कान जब उसने कहा था हस्ती हुई तुम कमाल लगती हो बस तभी से रखते हैं इस चहरे पर ये मुस्कान जब उसने कहा था कि हस्ती हुई तुम कमाल लगती हो और तभी से पसंदिदा है ये लबास जब उसने कहा था साडी में तुम बवाल लगती हो शुक्रिया मेरी जो अगली कविता है उसका शीर्शक है क्यों छूट गया वो बच्पन मेरा हम सब ही अपने बच्पन के दुनों को बहुत याद करते हैं और कुछ चीज़ा ऐसी भी होती है जो आज हमें देखने को नहीं मिलती जो तब देखने को मिलती थी तो उसी को मैंने थोड़ा क्रियेट करा है अपने शब्दों में पीछे से तक रहा है वो आंगन मेरा पीछे से तक रहा है वो आंगन मेरा जहां छूट गया वो बच्पन मेरा पीछे से तक रहा है वो आंगन मेरा जहां छूट गया वो बच्चपन मेरा जिसमें देख में खुद को खिल खिलाती थी रूठा पड़ा है वो दर्पन भी मेरा क्यों छूट गया वो आंगन मेरा छूट गए वो गुड़े गुड़ियों के खेल अब नहीं होते किसी से मेल गुम हो गए वो पेड़ पे जूले अब डिजनी लैंड में लगते हैं मेले सूना पड़ा है अब हर सावन मेरा क्यों छूट गया वो बच्चपन मेरा अब नहीं रहे वो कच्चे मका मिटी के दिल है अब सबके यहां भूल गए सब गाउं के छपपर अब रूफ पार्टी हावी है सब पर बंजर सा लगे यादो का ये वन मेरा क्यों छूट गया वो बच्चपन मेरा पोशम पा भी पोशम पा खत्म वो भी अब खेल हुआ पोशम पा भी पोशम पा खत्म वो भी अब खेल हुआ लापता है खोखो और पकड़म पकड़ाई, फ्री फायर और पपजी ने अब धाक जमाई, अब तो बस साथ है, यह बड़पन मेरा, जो छूट गया वह बचपन मेरा, भूल गये सब तांबे पीतल के बरतन, अब सब को चाहिए क्रॉकरी एवन, वो चूले की रोटी खुले आसमान के नीचे बैट कर खाना, अब तो है स्टार्टर, में कोर्स और डिजर्ट का जमाना, बचपन की बातों में, गुम है, यह मन मेरा, क्यों छूट गया, वो बचपन मेरा, आटे बाटे दही चटा के, भूल गये सब बचपन के ठाहा के, सूने पड़े हैं सुराही और मटके, अब तो एसी फ्रीजर हैं सबसे हटके, उन मीठे किस्सों का, बचपन के, उन मीठे किस्सों का, दिल में है, यह संकलन मेरा, आखिर जो छूट गया, वो बचपन मेरा, मेरी जो अगली कविता है, इसे जब मैंने लिखा था, सबसे पहले अपने हस्बेंड को सुनाया था, शीशक है दहेज, पीहर का आंगन छोड़, पिया में तेरे घर आई हूँ, पीहर का आंगन छोड़, पिया में तेरे घर आई हूँ, दहेज में अपनी तो मोटी अखिया रख लाई हूँ, अखिया जिन में बसे हैं सपने, अखिया जिन में बसे हैं सपने साथ रहें हमेशा मेरे अपने अंबर से उचा उड़ने का अर्मान, अंबर से उचा उड़ने का अर्मान ना मिले मुझे मेरी किसी कमी पे अपमान, उड़ने को देखो ना, मैं संग पंख भी रख लाई हूँ, दहेज में अपनी तो मोटी अखिया रख लाई हूँ, अखिया जिन में बसे हैं नीर, पापा का प्यार और उनकी यादों की पीर, सखियों की संकी कुछ तस्वीर, मेरी कॉलिज की डिग्री सबसे कीमती जागीर, और कच्छा में अववल आने पर मिला, इनाम भी रख लाई हूँ, दहेज में अपनी दुमोटी अखिया रख लाई हूँ, अखिया जिन में बसी है मेरी दुनिया, अखिया जिन में बसी है मेरी दुनिया, मेरा पूरा महला, और वो आम की बगिया, मेरी कलम, मेरी किताब, मेरी कलम, मेरी किताब, मेरी छट पर वो चमकता महताब देखो ना, सब एक बैग में ही समिट लाई हूँ, दहेज में अपनी दो मोटी अखियां रख लाई हूँ अखिया जिन में है मेरे अब तक की जीवन का हिस्सा अखिया जिन में है मेरे जीवन का अब तक की जीवन का हिस्सा खुशी गम मेरा एक एक किस्सा सावन में पेड़ पे डला वो जूला मेरे आगन में जलता वो चूला सब पीछे भूल सब पीछे भूल मैं पापा की शहजादी खुद को तुम्हारा गुलाम कर लाई हूँ, दहेज में अपनी दुमोटी अखियां रख लाई हूँ तुम्हारे घर की लक्षमी अनपूर्णा बनके में आई हूँ तुम्हारे घर की लक्षमी अनपूर्णा बनके में आई हूँ बिदाई में बस हाथ के छापे छोड़ आई हूँ और सिरहाने अपने कुछ दुआई रख लाई हूँ दहिज में अपनी दो मोटी अखियां रख लाई हूँ धन्यवाद